हेलो दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो हमारे पास 12 प्रो आ चुका है। इसका बैक पैनल पीछे से पूरी तरह से टूट चुका है, उसका डिस्प्ले भी आगे से पूरा खत्म हो चुका है। दोस्तों, ये कस्टमर के हाथ से गिर गया था, तो इस वजह से इस फोन की हालत हुई है। तो दोस्तों, आज हम इस फोन का पूरी तरह से ऑपरेशन करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना। तो चलिए आइए शुरू करते हैं।